देखिए बारिश के लिए दुआ किए थे हम लोग। आज बारिश हो गया, प्रभु का धन्यवाद हो। कितना सुंदर बारिश हुआ है। इतना तेज दिख रहा है बारिश, अंधेरे मुँह पर दिख रहा, कैसे दिखाएं आप लोग। बहुत तेज बारिश है, ये बहुत तेज हुआ। प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए छत पे पानी पूरा भर गया। गुड मॉर्निंग, सुबह सुबह आप सबको जय मसीह की। ये देखिए हमारे लखनऊ का मौसम। आज हम बहुत खुश हैं कि आज बारिश हुआ है। आज क्या रात में ही हुआ है। कल हमने आप लोगों से बताया था कि आप लोग प्रार्थना करिएगा कि हम लोग बारिश हो जाए। प्रभु दया करे। रात में 9 बजे से ही बारिश हुआ है। इसके लिए हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं प्रभु का। देखिए सब जगह पानी पानी हो गया है, अच्छा लग रहा है। देखिए पूरे पानी भरे सब चारों तरफ। देखिए पूरा बादल ही चारों तरफ से। इनको इतना गर्मी आता है कि रात में कूलर अपना उठा कूलर लाना पड़ता। इतनी गर्मी है लखनऊ में तो क्या करेंगे, तो होगा नहीं। ठीक, बाय बाय। वीडियो मिलेंगे सिर्फ दोपहर के बाद आप लोग से। बाय बाय।